कौन क्या कहता है इस पर प्रतिक्रिया देने में नहीं आया हूं। मैं भारत सरकार और जम्मू कश्मीर प्रशासन की नीति स्पष्ट करना चाहता हूं कि पाकिस्तान जब तक सुधरेगा नहीं, हम कोई बातचीत पाकिस्तान से नहीं करने वाले। अगर हमको बात करनी होगी तो जम्मू कश्मीर के लोगों से, जम्मू कश्मीर के युवाओं से बात करेंगे और उनके लिए जो भी सुविधा चाहिए वो हम उपलब्ध कराएंगे। तो लगता नहीं है कि वो सुधरेंगे, तो क्या फिर बात नहीं होगी? कभी नहीं सुधरेंगे तो कभी नहीं होगी। कभी बात बिल्कुल होगी नहीं। टॉक एंड टेरर कांट गो टुगेदर, आप ये कह रहे हैं? यस, टॉक और टेरर दोनों साथ साथ नहीं चलेंगे।